अस्सलामुअलैकुम, दिस इज़ राहील रऊफ़ और हम अपने जेलीफ़िश के सीज़न पे निकले हैं। आज पहला रमज़ान है, पहला रोज़ा है और नाकवा है। फ़िश के सीज़न में आए थे, बोआरो जा रहे थे, मतलब पिटियानी में शिकार करेंगे। पिटियानी की जो जागीरें हैं, मल डमरी, छोटा नंगारा पकड़ेंगे और वो हम अपने जेटी पे देंगे, पालड़ों की जेटी पे। साथ हैं हमारे साजिद भाई, हमारे दोस्त, और आज कश्ती हम चला रहे हैं। अगला शॉट साजिद भाई बनाएंगे और कुछ बता भी सकते हैं कुछ, और बहुत आसान होता है। ये 2 रस्सियाँ होती हैं, आप बताएं। पकड़ लें। अच्छा 1 मिनट, लैंप ऑफ कर देते हैं। ये हम अपनी बोट चला रहे हैं। ये लेफ्ट हैंड की रस्सी है, दिखा दें वो। ये लेफ्ट हैंड की रस्सी है और इसको खींचते हैं तो जो बोट है, फिशिंग बोट, वो लेफ्ट साइड पे जाएगी और इसको खींचेंगे राइट साइड को, तो राइट साइड पे जाएगी। दिस इज जेलीफिश सीजन 2022 फ्रॉम 1 अप्रैल। हम लंबे सीजन के लिए जा रहे हैं। इंशाल्लाह जून जुलाई तक बोट बोआरो पालड़ों पर रहेगी। कोई भी शिकार करना चाहता है बांग में, उसको भी एंटरटेन किया जाएगा और हमारे बंदों का ख्याल रखना पड़ेगा। बोट का रेंट सही होना चाहिए, सही है। शिकार भी अच्छा कराएंगे, जाली भी मार के देंगे, चारा भी पकड़ के देंगे और आपको इस सीज़न में दिखाते हैं कि क्या क्या लगता है। अभी हम छोटा जेलीफिश पकड़ने जा रहे हैं। अभी देखें, जाली मार रहे हैं हमारे बोर्ड के लिए, खाना पकाने के लिए झींगा पकड़ा जाएगा और मछली पकड़ी जाएगी। तो नाकवा है अकबर शहजादा, कैमरा है साजिद भाई के हाथ में, सुमार और फूल मियाँ के साथ राहील रऊफ़। अल्लाह हाफ़िज़। अगले शॉट में मिलते हैं खाना बनाते हुए या कोई मछली आती है। अल्लाह हाफ़िज़। बीच का बंद। रास्ते में झींगे मारे थे। फुल मियाँ झींगे का क्या बना रहे हो, सालन या बिरयानी बनाओ? झींगे का कुछ बन रहा है, पता नहीं। पहला दिन है ना, वीडियो पहले दिन ही बनती है। जब काम बढ़ जाता है ना
तो वीडियो कुछ भी नहीं होता, पर आप रहोगे तो बनाएंगे इंशाल्लाह। जिंदा रहेंगे इंशाल्लाह तो दिखा सकेंगे। हमारे लिए तो रिकॉर्ड हो रहा है ना बस। फर्स्ट नहीं क्या 3 अप्रैल आज, हाँ, और पहला रमजान 2022 का। अवामुन नास पहले रमजान कौन सी हिजरी का रोज़ा अफ्तार करने जा रहे हैं, ये बात। अस्सलामु अलैकुम, दिस इज़ राहील रऊफ। हम अभी वापस आ रहे हैं पालड़ों से। हम निकले थे लास्ट वीक और जेलीफिश के सीज़न पे ना, और साथ थे हमारे फूलमियाँ साजिद भाई, नाकवा अकबर और खलासी सुमार। जेलीफिश के दौरान और पालड़ों की हमने वीडियो, पालड़ों बुआरों का गांव है जहां से हम 10-12 साल से डोरी पे जा रहे हैं और व्यापार भी कर रहे हैं। तो खैर बात बताने की है, पिछले साल की तरह इस साल भी हम जेलीफिश पे गए। छोटी जेलीफिश, छोटी नस्ल की जेलीफिश, और अभी प्रोडक्ट छोटा था तो अभी हम अगले बांग में दोबारा पालड़ों जाएंगे इंशाल्लाह। और इतनी ख़ास वीडियो नहीं बना पाए, बस ये वीडियो हम बना रहे हैं, इसमें मैं खुद अपनी बोट चला रहा हूँ। ये हम खुड्डी से पिट्ठी के लिए निकल रहे हैं, ये पतली एक नाली है। तो आपको वीडियो में देखने को मिलेगा। रमज़ान के दौरान काम थोड़ा कम था तो सोचा अपनी, बस हमारा शौक़ है, थोड़ी रोज़गार भी है, इस नाकुआ को भी चेक करना था, अपनी कश्ती को भी चेक करना था। इंशाल्लाह इस कश्ती को जून जुलाई में फारिग करेंगे और डोरी के लिए इससे बेहतरीन चीज़ लेंगे, क्योंकि इस साल हमें बड़े समंदर की डोरी करनी है। बड़े समंदर की गोर, सारम, मतलब किंग मैकरल, क्वीन फिश, हेमर और ग्रुपर, ये सब मारना है। तो देखते रहें हंटर्स फूड, जुड़े रहें राहील रऊफ के साथ। इंशाल्लाह हमारी वीडियो में साजिद भाई और फूलमियाँ भी मिला करेंगे। ये टुकड़ी मारी है, फूलमियाँ मगरिब से पहले खाने पीने की तैयारी कर रहे हैं, आप देख सकते हैं। और बताएंगे आगे भी है वाल। मिट्टी पे निकलेंगे, सुबह इब्राहिम हैदरी पहुंचेंगे इंशाल्लाह। This is Raheel Rauf, engineer fisherman from Hunterswood.
Assalamualaikum. This is Raheel Rauf and we are coming back to Karachi, our destination after fishing from Palado Boaro on jellyfish season. After that we started using our prawns net that is called tukdi, and now we have done enough and we are coming back. While coming back we are crossing Port Qasim channel nearby Ibrahim Hadri, and you people can see a big ship of China named as Hong Kong 26 is crossing our Ibrahim Hadri Port Qasim channel. So this is it. और हम जेलीफिश की मुकम्मल वीडियो नहीं बना सके, बल्कि हमने पालड़ों पे भी कोई शॉट नहीं लिया। पालड़ों नहीं, बोआरो ना। दोबारा चक्कर लगेगा तो इंशाल्लाह उधर की भी वीडियो। और ये होती हैं इसकी ना हाथ से पकड़ने वाली, जाल से भी पकड़ते हैं। ये जो दूसरा छोटा जेलीफिश होता है ना, दरअसल हम बड़े जेलीफिश के लिए गए थे, जो कि इतना इनफ नहीं था कि हम उसकी कैचिंग जारी रखते, तो हमने छोटा जेलीफिश स्टार्ट कर दिया था। उसको ड्रम में देना पड़ता है, 40 kg का ड्रम होता है, और वो हम खैर बना नहीं सके। इसका जाल हमारा नीचे पड़ा हुआ था, जो आपने शुरू की वीडियो में आप देख लेंगे। तो दिस इज़ इट। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह अभी 2-4 दिन बाद ब्लू क्रैब की जाल हम बना के अपने नाकवा को रवाना कर देंगे, और खुद भी जाएंगे तो इंशाल्लाह आपको वीडियो दिखाएंगे। दिस इज़ राहील राउफ फ्रॉम हंटर्स फूड। टुडे इज़ 10th of April and we are signing off. दुआओं की दरख्वास्त और पाकिस्तान जिंदाबाद। That's it. अल्लाह हाफ़िज़।